दोस्तों, मुन्ना के पापा अब इस दुनिया में नहीं रहे। माँ और मुन्ना बिल्कुल अकेले हो गए थे। सुबह सुबह मुन्ना और उसकी माँ चारा लेके आते हैं। फिर दोनों मिलकर अपने जानवरों को चारा खिलाने के बाद मुन्ना उसकी माँ बाजार से कुछ सब्जियां और जरूरत के सामान को लेकर घर लौट आते हैं। माँ खाना बनाकर लाती है, फिर दोनों खुशी से बैठकर खाना खाते हैं। शाम होते ही मुन्ना और माँ अपनी पिज्जा की दुकान पर पहुंच गए। माँ पिज्जा बर्गर बनाती और मुन्ना सब ग्राहकों को देता है। माँ की दुकान से अच्छी खासी कमाई हो जाती है। मुन्ना की माँ घर के लिए सामान लेने जाती है, फिर मुन्ना के साथ ढेर सारी शॉपिंग करती है। दोनों ऐसे ही अपना जीवन व्यतीत करते हैं। चलो अब आप लोग जल्दी से इस फोटो के लिए लाइक एंड